तो दोस्तों आज मैं आपके साथ ऐसे दो वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जहां से अगर आप साउंड इफेक्ट लेते हो तो आपको कॉपीराइट नहीं आएगा। सबसे पहले आप इन सारे साउंड को सुनो। अगर आप भी मेरे तरह कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट फ्री में लेना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखो। अगर आप दोस्तों एक कंटेंट क्रिएटर हो तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कंटेंट क्रिएटर के लिए साउंड इफेक्ट बहुत ही हाई रोल प्ले करती है। अगर आप दोस्तों अपना वीडियोस पर साउंड इफेक्ट नहीं लगा रहे तो आपका वीडियो बोरिंग लगेगा। इसलिए आप जब भी अपना वीडियो को बना रहे हो तो तब अपना साउंड इफेक्ट जरूर लगाना। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक दिक्कत वाली बात है कि हम साउंड इफेक्ट ले कहाँ पर, जहाँ पर भी ले हमें कॉपीराइट आ जाती है। और दोस्तों इससे छुटकारा पाने के लिए मैं दोस्तों आज का ये वीडियो बनाया हूँ। अगर आप ये दो वेबसाइट ट्राई करोगे तो आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। मैं दो वेबसाइट के अलावा भी ऐसे एक वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जो कि हर एक कंटेंट क्रिएटर यूज करती है। तो चले दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करती है। नंबर 1 है दोस्तों पिक्साबे, जहाँ से आप अगर कोई भी साउंड इफेक्ट लेते हो तो आपको कॉपीराइट नहीं आएगा। पिक्साबे सिर्फ एक दोस्तों साउंड इफेक्ट की नहीं है, यहाँ से आपको हर टेम्पलेट वीडियोस फोटोज वगैरह हर किसी चीज़ यहाँ पर मिल जाती है जो कि कॉपीराइट फ्री वेबसाइट है। लेकिन आज हम सीखेंगे कि पिक्साबे से आप साउंड इफेक्ट कैसे ले सकते हो। इसके लिए पिक्साबे पर इस वेबसाइट को आपको क्लिक करनी है। फिर उसके बाद दोस्तों पिक्साबे की जो साउंड इफेक्ट वाली ऑप्शन है वहाँ पर आपको क्लिक करनी है। फिर उसके बाद आप अपना मनपसंद जो भी सही आपका साउंड इफेक्ट सर्च करनी है वो आप यहाँ से कर सकते हो, या फिर वायरल वाला जो भी साउंड इफेक्ट रहता है वो आपको सबसे पहले शो कर दी जाती है। आप चाहो तो इसको भी ले सकते हो। नंबर 2 पर आती है मिक्स किट। ये पिक्साबे की तरह ही है, यहाँ पर आप साउंड इफेक्ट और फोटोज़ वगैरह यहाँ पर ले सकते हो जो कि कॉपीराइट फ्री है। यहाँ पर प्रोसेस ज़्यादा हार्ड नहीं है। अगर आप 2-4 बार यूज़ करोगे तो पूरा आसानी से समझ जाओगे कि ये काम कैसे करती है और किसी चीज़ किसी वेबसाइट पर कहाँ पर रहती है। और नंबर 3 जो कि मैं वीडियो के शुरुआती टाइम पर बोला था कि जो कि हर कोई कंटेंट क्रिएटर यूज़ करती है, और वो है MyInstant.com। MyInstant पर जाने के बाद दोस्तों आपको वायरल वाला जो भी कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट है आप दोस्तों वहाँ से ले सकते हो। लेकिन यहाँ पर एक दिक्कत वाली बात है कि दोस्तों यहाँ पर 100 में से आपको एक ऐसा साउंड इफेक्ट मिल जाती है जो कि कॉपीराइट होता है। ज़्यादातर कंटेंट क्रिएटर यहाँ से साउंड इफेक्ट को लेती है। आप चाहो तो यहाँ से साउंड वगैरह यूज़ कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर एक तो वीडियो जो कॉपीराइट आ जाती है। अगर आप चाहो तो मैं अगला वीडियो इस टॉपिक पर बनाऊंगा कि लेकिन MyInstant.com पर अगर आपको कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट को आपको अगर आपको पहचानी है, कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट कैसे पहचान सकते हो एक वीडियो के अंदर वो कवर करना मुश्किल है। दोस्तों ज़्यादा कमेंट आएगा तो मैं इस टॉपिक पर भी वीडियो बना दूँ, लेकिन मैं अभी यही सलाह करूँगा कि आप अपना वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट पिक्साबे या फिर मिक्स किट से ही आप साउंड इफेक्ट ले लो। दोस्तों आज का वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं करते, ये यहाँ पर खत्म करते हैं। अगर आज का ये वीडियो से आप सब लोगों को थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेशन गेन हुई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तब तक के लिए मैं मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पर। बाय बाय, टेक केयर, साइनिंग आउट। जय हिंद, वंदे मातरम।